फाइटर जेट को डिटेक्ट करने के लिए रेडार में लगे ट्रांसमीटर से हाई फ्रीक्वेंसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडियो वेव्स को छोड़ा जाता है। जब यह फाइटर जेट से रिफ्लेक्ट होकर रिसीवर तक आती है, तब फाइटर जेट की स्पीड, साइज, शेप और डिस्टेंस को कैलकुलेट कर लिया जाता है। मगर जब फाइटर जेट के बॉडी को फ्लैट सरफेस और शार्प एजेस के साथ बनाया जाता है, तब रेडार द्वारा भेजी गई रेडियो वेव रिफ्लेक्ट होकर अलग अलग डायरेक्शन में चली जाती है और रेडार तक वापस नहीं आ पाती, जिससे रेडार फाइटर जेट को डिटेक्ट नहीं कर पाते। इसी को स्टेल्थ टेक्नोलॉजी कहते हैं, जिसका यूज करके 5th जनरेशन फाइटर जेट बनाए जा